वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये मेरा कुछ सब्सक्राइबर का आप देख सकते हैं चार्ट। करीब 99% के जो लोग हैं उन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है। तो प्लीज़, मैं लगभग रोज़ वीडियो बनाता हूँ, तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। इस वाली वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं हिकअप्स के बारे में, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं हिचकी आना। ठीक है, हिचकी हमें मतलब हिकअप्स जो है वो हमें कैसे होते हैं, इनके पीछे का रीज़न क्या है और हम इन्हें कैसे स्टॉप कर सकते हैं, तो उसके बारे में आज हम समझेंगे। व्हाट आर हिकअप्स? हिकअप्स होते क्या है? हिकअप्स यहाँ पे ऑल्सो कॉल्ड हिचकी इन हिंदी, साउंड ऑफ हिक। ठीक है, हम हिकअप्स को हिंदी में हिचकी भी बोलते हैं। इसमें क्या है, एक साउंड आती है हिक की। ठीक है, आपने कभी एक्सपीरियंस करा होगा, नोटिस करा होगा, तो यहाँ पे हिक की साउंड आती है। हिक की साउंड कैसे आती है? वो हमारे वोकल कॉर्ड्स की वजह से आती है। जब हमारे वोकल कॉर्ड्स होते हैं जो आपस में बहुत ज़्यादा पास आ जाते हैं, तो वो हिक की साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हम हिचकी बोलते हैं। ठीक है, और नॉट अ सीरियस थिंग, ये कोई सीरियस थिंग नहीं है कि आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो कि हमें हिचकी आ रही है। बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। ठीक है, अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि वाई डज दिस हैपन और कॉज, ये हमें किस वजह से होता है। ठीक है, इसके पीछे का कॉज क्या है? इसके पीछे का कॉज है जब हम बहुत जल्दी जल्दी खाना खाते हैं। ठीक है, साथ साथ में हम सांस भी ले रहे हैं, हम खाना भी खा रहे हैं, तो इसके वजह से क्या होता है, हमें हिचकी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि हम जब बहुत ज़्यादा कोई कार्बोनेटेड बेवरेजेस पी रहे हैं, यानी कि जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, जैसे पेप्सी हो गया, कोको कोला हो गया, ये सब ऐसे ड्रिंक हम ये सब ड्रिंक अगर हम पी रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो उसमें जो हिचकी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि वो हमारे डायफ्राग्राम को, जो हमारा डायफ्राग्राम होता है, उसको बहुत ज़्यादा इरिटेट करता है। ठीक है, व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड इट? अब इसके पीछे का जो रीज़न है कि हिचकी हमें क्यों आती है, उसके बारे में हम समझेंगे। इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राग्राम। इनवॉलेंट्री का मतलब क्या होता है? इनवॉलेंट्री का मतलब होता है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जिसको हम अपने ब्रेन से खुद कंट्रोल नहीं कर सकते, तो उसको बोलते हैं हम इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, तो इनवॉलेंट्री यहाँ पे जो डायफ्राग्राम है, यहाँ पे मैं आपको डायफ्राग्राम दिखा देता हूँ। ये हमारा, ये लंग्स है। ठीक है, यहाँ पे आपको लंग्स दिख रहा होगा और यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा होगा, लंग्स के नीचे डायफ्राग्राम, रेडिश रेडिश कलर में आपको दिख रहा होगा डायफ्राग्राम। तो ये डायफ्राग्राम क्या करता है, हमारे चेस्ट को हमारे एब्डोमेन से अलग करके रखता है। तो ये हमारा डायफ्राग्राम है। तो ये डायफ्राग्राम, तो जब इसमें कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है तो इसमें क्या होता है, जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं जिसमें से हमारी साउंड निकलती है, जो हम बोल पाते हैं, वो हम क्यों बोल पाते हैं? वोकल कॉर्ड्स की वजह से बोल पाते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा पास आ जाते हैं। बहुत ज़्यादा पास आने की वजह से जब उसमें से एयर पास होती है तो वो क्या करते हैं, हिक की साउंड निकालते हैं, जिसको हम बोलते हैं हिकअप्स या हिचकी बोलते हैं हम हिंदी में। तो ये रीज़न है इसके पीछे, हिकअप्स के पीछे। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे डायफ्राग्राम, लंग्स। ठीक है, मैं आपको जैसे ये वीडियो दिखा रहा हूँ, जैसे आपको वीडियो में देख सकते हैं, ये लंग्स है ऊपर और ये डायफ्राग्राम है। ये क्या हो जाता है, ये अभी रिलैक्स हो रहा है, फिर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। ठीक है, तो ये इसके वजह से जो हिकअप्स की साउंड हमें आती है। हाउ टू स्टॉप इट? इसको हम स्टॉप कैसे करें, बंद कैसे करें? ठीक है, बहुत सारे रीजंस है। इंटरनेट में आपको बहुत सारे तरीके मिल जाएंगे हिकअप्स को रोकने के। जैसे कुछ यहाँ पे मेन जो मैं आपको बता सकता हूँ, जैसे प्लेंटी ऑफ वाटर, शॉक मैकेनिज्म, होल्ड द ब्रेथ फॉर अ शॉर्ट टाइम, पुल द नीज अप टू द चेस्ट एंड लीन फॉरवर्ड। ठीक है, प्लेंटी ऑफ वाटर, बहुत सारा पानी पीना है, जो कि हर घर में ऐसा ही हम करते हैं। जब भी हमें हिचकी आती है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, पानी पीते हैं बहुत ज़्यादा। ठीक है, शॉक मैकेनिज्म, शॉक मैकेनिज्म में क्या होता है, आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, कोई भी आपको शॉक मिलता है। ये एक्सपीरियंस मेरे साथ हुआ है। ठीक है, जब मेरे दोस्त ने मेरे साथ एक मजाक करा था कि उसका जो पैर टूट गया है। ठीक है, जिसकी वजह से मेरे को बहुत शॉक मिला था। उस टाइम मेरे को हिचकी आ रही थी। ठीक है, तो उसकी वजह से मेरे को बहुत शॉक मिला था और लिटरली जो मेरी जो हिचकी है वो उसके बाद रुक गई थी, मेरे को पता भी नहीं लगा था। तो ये शॉक मैकेनिज्म बहुत काम कर सकता है। होल्ड द ब्रेथ फॉर अ शॉर्ट टाइम, अपने ब्रेथ को थोड़े टाइम के लिए रोक के रखे, क्या पता आपको जो आपकी हिचकी है वो चली जाए। पुल द नीज अप टू द चेस्ट एंड लीन फॉरवर्ड, एकदम लेट जाइए, अपनी जो नीज है यानी कि जो अपने घुटने हैं उसको चेस्ट तक लेके आइए। ठीक है, ये काम कर सकती है, नहीं भी कर सकती है, बट ये आप करके देखिए अगर आपको हिचकी आती है। तो ये कुछ ऐसे तरीके थे जिससे आप हिचकी को रोक सकते हो। अगर आपको कोई भी डिफिकल्टी आई हो समझने में तो आप प्लीज़ आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। थैंक यू। और वीडियो आपको किसी भी एंगल से अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू।